हेलो एवरीवन, वेलकम टू सेल्फ स्मार्ट स्टडी। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे ये आने वाली वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यूपी पुलिस के जो गोपनीय विभाग में आपने वैकेंसी फॉर्म फिल किया होगा, यूपी पुलिस असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनो का, और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के अंदर जो वैकेंसी थी क्लर्क की, उसके लिए आपने अप्लाई किया होगा। तो उसमें एसआई के लिए स्किल टेस्ट के नोटिफिकेशन आ चुका है। जिस किसी भी कैंडिडेट ने ये फॉर्म फिल किया है तो उसका नोटिफिकेशन यहाँ पर रिलीज़ हो चुका है आयोग के द्वारा। तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे आयोग ने क्या कहा है उस नोटिफिकेशन में। तो यहाँ पर देख सकते हैं पुरुष एवं महिलाओं के लिए उत्तर प्रदेश, ये नोटिफिकेशन जो लिख रहा है अभी आज ही 17 नवंबर 2022 में ये नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है। तो यहाँ पर लिखा है पुरुष और महिलाओं के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस में पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय के लिए 295 पद, उपनिरीक्षक गोपनीय सतर्कता के 20 पदों, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक के 624 पदों, सहायक उपनिरीक्षक क्या लिखा है यहाँ पर, लिपिक सतर्कता ये क्लर्क के लिए है, जो टाइपिस्ट के लिए थे, के 32 पदों पर पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा जो अकाउंट्स का था 358 पदों पर सीधी भर्ती 2020-21 के अंतर्गत टंकन परीक्षा में सफल पाए गए तथा उपनिरीक्षक गोपनीय के पद हेतु आवेदन पत्र में निम्न में विकल्प देने वाले अभ्यर्थियों की आशुलिपिक परीक्षा जनपद लखनऊ के परीक्षा केंद्रों पर 23/11/2022 और 24/11/2022 को आयोजित की जाएगी। जो आशुलिपिक, जो इसको बोलेंगे हम स्टेनोग्राफर की जो परीक्षा होगी वो लखनऊ के अंदर होगी। आपकी 23 और 24 तारीख में ये परीक्षा आयोजित की जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट सेकंड पॉइंट क्या कर रहा है। उक्त परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु पात्र अभ्यर्थियों की सूची बोर्ड की वेबसाइट पर अभ्यर्थियों के सूचनार्थ प्रदर्शित की जा रही है। जो इसकी सूची है, जो भी लिस्ट आई है वो आ चुकी है। जिसके भी स्टेनोग्राफ का एग्ज़ाम होगा, स्टेनोग्राफर का, उसकी लिस्ट बोर्ड की वेबसाइट पे आ चुकी है। मैं लिस्ट यहाँ पर भी आपको बताऊंगा। प्रवेश पत्र दिनांक 20/11/2022, तो इसी महीने की 20 तारीख में प्रवेश पत्र आपके वेबसाइट पर अपलोड हो जाएंगे। प्रातः 10 बजे अपलोड होंगे। तो 10 बजे के बाद आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर आशुलिपि परीक्षा हेतु निर्धारित तिथि व समय पर अपने परीक्षा केंद्र पर पहुंचकर सुनिश्चित कर लें। तो जो भी परीक्षा केंद्र आपको दिया जाएगा लखनऊ के अंदर आशुलिपि के लिए, वहाँ पर आप टाइम से पहले पहुँच जाए। तो तीसरा पॉइंट दे रहा है अभ्यर्थी को आशुलिपि परीक्षा की प्रक्रिया से परिचित होने के लिए अभ्यर्थी टेस्ट ऑडियो एवं लिंक प्रैक्टिस टेस्ट का ऑडियो लिंक वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। ये मैं आपको दिखाता हूँ लिंक कहाँ पर है। यहाँ पर हम उत्तर प्रदेश पुलिस की वेबसाइट पर आ गए हैं। ये देखिए यहाँ पर नोटिफिकेशन भी दिया हुआ है। यहाँ से इस पर क्लिक करने के बाद आप जो नोटिस है वो डाउनलोड कर सकते हैं। ये नोटिस यहाँ पर डाउनलोड हो गया है, ये देख सकते हैं। और जो लिंक है परीक्षा का लिंक, ये यहाँ पर दिया हुआ है। ये रहा, इसके ऊपर उत्तर प्रदेश यूपी पुलिस का जो है उपनिरीक्षक गोपनीय हेतु पात्र अभ्यर्थियों की सूची आशुलिपि परीक्षा की यहाँ पर दिया गया। इसके ऊपर क्लिक करेंगे हम। यहाँ पर ये क्लिक करने के बाद देखिए ये वेबसाइट ओपन हो गई है। वेबसाइट के नीचे देखिए ये क्या दिया हुआ है। यहाँ पर नीचे दिया गया इंस्ट्रक्शंस ऑडियो फॉर प्रैक्टिस ऑफ शॉर्ट हैंड फॉर द पोस्ट ऑफ एसआई कॉन्फिडेंशियल। तो इस शॉर्ट हैंड के लिए यहाँ पर ऑडियो प्रैक्टिस का एक दिया गया है। ये देखिए 5 सेकंड। महोदय, तो ये यहाँ पर लिंक दिया गया है। इस लिंक से आप देख सकते हैं कि स्टेनो का एग्ज़ाम किस टाइप से होगा। अगर आप कहीं पर किसी इंस्टीट्यूट में स्टेनो की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि किस तरह से इसकी डिक्टेशन होती है। इस ऑडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। और यहाँ पर नीचे देखिए नीचे टाइपिंग का भी आपको लिंक दिया हुआ है कि टाइपिंग टेस्ट की आपको प्रैक्टिस करनी है। यहाँ पर देखिए ये लिंक खुल जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करते ही ये लिंक ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट के ऊपर इसको नेवर कर देंगे सेव। सबमिट किया। कैंडिडेट ऑलरेडी लॉगिन, इसको लॉगिन मैंने पहले करके चेक कर चुका हूँ। तो यहाँ पर आने के बाद उसको आई कन्फर्म करना है। आई कन्फर्म करने के बाद ये नीचे आना है, आपको नीचे देखना है। इसको थोड़ा मैं जूम आउट कर देता हूँ। ये देखिए ये क्या लिखा हुआ है। ये इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पे पढ़ लेनी है सभी।
इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद ये देखिए 40 मिनट का समय आपको मिलेगा। शॉर्ट हैंड और टाइपिंग टेस्ट के बीच 10 मिनट का समय अंतराल होगा। यहाँ पर लिखा गया टंकन प्रारंभ होने से पहले अभ्यर्थी को कीबोर्ड चेक करने हेतु दिए गए पैराग्राफ को टाइप करके 2 मिनट का समय दिया जाएगा। जो भी पैराग्राफ दिया जाएगा कीबोर्ड के अंदर अगर कोई दिक्कत है तो कोई की अगर टाइप नहीं हो रही है तो उसके लिए आपको 2 मिनट का टाइम दिया जाएगा वो चेक करने के लिए, के दौरान कोई असुविधा ना रहे। तो कीबोर्ड परीक्षा, यहाँ पर देखिए कीबोर्ड परीक्षण एवं, देखिए इसको मैं दिखा देता हूँ, जस्ट ए मिनट। ये देखिए इसको कीबोर्ड परीक्षण एवं उससे सही काम करने को कंफर्म करने के लिए चेक बॉक्स पे क्लिक करने के पश्चात किसी भी समस्या पर विचार नहीं किया जाएगा। अगर आपने चेक कर लिया है और किसी भी तरह की अगर दिक्कत आती है तो आप वहीं पर जो भी इन्विजिलेटर होंगे उन्हें कहकर अपना कीबोर्ड बदल सकते हैं। उम्मीदवार को 80 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी 5 मिनट के लिए एक श्रुति लेख दिया जाएगा। पैसेज को कंप्यूटर पर ट्रांसक्रिप्ट करना होगा, आपको उसको कंप्यूटर के ऊपर टाइप करना होगा। प्रतिलेख समय 40 मिनट का होगा। जो लेख करना होगा आपको 40 मिनट के अंदर करना होगा और हिंदी का जो फाउंट रहेगा वो यूनिकोड इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड पर रहेगा। ओके, तो कंप्यूटर में निम्नलिखित कुंजियां टंकन के दौरान अक्षम रहेंगी। तो क्या है, एस्केप करने वाला जो इसके अंदर की होती है वो क्या रहेगी, इसके दौरान निम्नलिखित कुंजियां टंकन के दौरान अक्षम हो जाएंगी। तो ये कोई काम नहीं करेंगी। सभी फंक्शन की F1 से F2 तक वो काम नहीं करेंगी, और टैब काम नहीं करेगा, और आपका कैप्स लॉक भी लॉक हो जाएगा, और विंडोज़ की ये भी सब वहाँ पर लॉक हो जाएंगी। कंट्रोल की भी लॉक हो जाएगी। ऑल्ट F4 ये भी लॉक हो जाएगा जब आप टाइपिंग स्टार्ट करेंगे। तो कौन कौन सी की लॉक हो जाएंगी ये मैं यहाँ पे बोर्ड ने बताया गया है सीधे। तो यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट क्या दिया गया है वो चेक कर लेते हैं। मैं हाईलाइट कर देता हूँ। ये देखिए डिलीट की, होम पेज, जितनी भी ये कीज़ हैं, एंड, पेज अप, पेज डाउन, कॉपी और पेस्ट विकल्प, ये सब क्या है, ये काम नहीं करेंगे जब आप टाइपिंग स्टार्ट कर देंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं क्या दिया। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, टंकन के दौरान अगले पेज पर जाने के लिए सिवाय माउस का उपयोग अनुमान्य नहीं किया है। तो इसमें क्या कहा है, माउस का उपयोग आप नहीं कर सकते वहाँ पर। टंकन परीक्षा शुरू करने के लिए आई एम रेडी टू बिगिन बटन पर क्लिक करें। परीक्षा के दौरान कंप्यूटर स्क्रीन पर दाएं कोने में ऊपर लगातार शेष समय प्रदर्शित होता रहेगा। जो भी आपका टाइम चल रहा है वो टाइम ऊपर यहाँ पर कोने पे प्रदर्शित होता रहेगा। और टंकन परीक्षा स्वतः निर्धारित समय के बाद जमा सबमिट हो जाएगा। वो अपने ऑलरेडी सबमिट हो जाएगा। अगर आपने सबमिट नहीं किया तो वो ऑलरेडी सबमिट भी हो जाएगा। यहाँ पर एक बार टंकन परीक्षा सफलतापूर्वक जमा सबमिट हो जाने के बाद अभ्यर्थी स्क्रीन पर टाइप किए गए शब्दों को देख पाएंगे। एक बार सबमिट होने के बाद जो भी टाइप किया हुआ आपका मैटर है वो आप देख सकते हैं। अभ्यर्थी को उनके स्थान पर बैठना होगा और परीक्षा की प्रक्रिया होने तक परीक्षा हॉल छोड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। यदि किसी तकनीकी गड़बड़ी के कारण परीक्षा स्थगित कर दी जाती है तो अभ्यर्थी को फिर से टंकन परीक्षा आरंभ करनी होगी। तो किसी तरह से अगर स्थगित हो जाती है, गड़बड़ी हो जाती है किसी तरह की, तो यदि किसी तकनीकी गड़बड़ी की वजह से आपके कंप्यूटर में किसी तरह की गड़बड़ी हो जाती है या परीक्षा स्थगित हो जाती है तो अभ्यर्थी को फिर से टंकन अपना टाइपिंग देना पड़ेगा। तो उन अभ्यर्थियों की परीक्षा रद्द कर दी जाएगी जो अन्य अभ्यर्थियों से सहायता मांगते हुए पकड़े जाते हैं। अगर कोई भी किसी तरह की सहायता मांगता है तो वो पकड़ा जाता है तो उससे उसकी परीक्षा रद्द कर दी जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं क्या दे रहा है यहाँ पर। परीक्षा के माहौल को बिगाड़ते हैं या किसी और के लिए परीक्षा देने का प्रयास करते हैं तो उन्हें भी निलंबित कर दिया जाएगा परीक्षा के लिए। तो अनुचित साधनों का सहारा लेना या परीक्षा आयोजित कराने के लिए अधिकृत किसी भी व्यक्ति को परीक्षा परिणाम के लिए किसी भी तरह से प्रभावित करने की कोशिश करना एक गंभीर अपराध माना जाएगा तथा अभ्यर्थी के विरुद्ध उचित वैधिक कार्रवाई की जाएगी। उसके विरुद्ध एक कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तो यहाँ पर देखिए नीचे क्या लिखा गया, हमने ये पूरा मैटर पढ़ लिया है। उस पर क्लिक करने के बाद फिर हमें क्या करना है, यहाँ पर एक चेक बॉक्स दिया होगा, उस चेक बॉक्स के ऊपर हमें क्लिक कर देना है। उसको जूम कर देता हूँ मैं। देखिए इधर यहाँ पर चेक बॉक्स अभी शो नहीं कर रहा होगा, मैंने जूम किया है। तो यहाँ पर क्या करना है, स्टार्ट डेमो, फिर स्टार्ट डेमो के ऊपर क्लिक करना है। चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करने के बाद स्टार्ट डेमो अभी हमारा ओपन हो जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं चेक बॉक्स मैंने इसको राइट कर दिया है। क्लिक करने के बाद फिर मैंने स्टार्ट के ऊपर क्लिक किया है। यहाँ पर
स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद अभी ये थोड़ा टाइम ले रहा है, नेट स्लो हो रहा है। और ये विंडो ओपन हो जाएगी यहाँ पर, डेमो के लिए ये ओपन हो गया यहाँ पर। और इसका आपको टाइप करना है जो भी दिया हुआ है, मैं अभी आपको टाइप करके बताता हूँ। ये देखिए, और ये इधर साइड में टाइम चल रहा होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ही आप इसको स्टार्ट करेंगे, इसको नोटिफिकेशन को मैं साइड में कर देता हूँ अभी, जस्ट 1 मिनट। देखिए ये स्टार्ट हो गया। अगर किसी भी तरह की अगर तकनीकी प्रॉब्लम आती है आपको टेस्ट देते वक्त टाइपिंग, तो आप इन्विजिलेटर को बता सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको क्लिक किया, 1 मिनट। तो ये देखिए यहाँ पर नीचे टाइम शो होता रहेगा। यहाँ पे अभी डेमो के लिए दिया है, आप अपनी की चेक कर सकते हैं। यहाँ पर जब ऐसे टाइम अप हो जाएगा तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ये प्रोसीड टू लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। प्रोसीड टू लॉगिन के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर नए पेज ओपन होने तक आप इसका वेट करें। नए पेज कब जब ओपन होगा तो यहाँ पर देख सकते हैं नया पेज ओपन हो गया। आपको हिंदी में टाइपिंग देनी है क्योंकि आशुलिपि आप जो दे रहे हैं स्टेनो। तो फिर यहाँ पर आपको आई एम रेडी टू बिगिन पर चेक करना, चेक बॉक्स पे इसके ऊपर क्लिक कर देना। फिर क्या है, आई एम रेडी टू बिगिन, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। फिर ये नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको कितने देर का टाइम मिलेगा, 40 मिनट का टाइम मिलेगा इसकी प्रैक्टिस करने के लिए। क्योंकि टाइपिंग से पहले आप यहाँ पर प्रैक्टिस कर लेंगे, जो भी आपने स्टेनो का मैटर आपने लिखा है उसको यहाँ पर टाइप करना है फिर। और सेम इसी तरह से आपका एग्ज़ाम में भी होगा। जो लखनऊ में आपका सेंटर पड़ेगा टाइपिंग के, स्टेनो के लिए, स्टेनो और टाइपिंग दोनों होगी, उसका सेंटर पड़ेगा। तो अभी नोटिफिकेशन में देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है, यहाँ पर चेक कर सकते हैं आप। अभी वेट करिए, ये नीचे आइए, नोटिफिकेशन क्या कह रहा है ये देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है। आगे का नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम। ये हमने यहाँ तक पढ़ लिया था। ये 17/11/2024 से उपलब्ध कराया जा रहा है। अभ्यर्थीगण इस लिंक का उपयोग कर आशुलिपिक परीक्षा हेतु पूर्ण अभ्यास कर सकते हैं। जो मैंने लिंक के बारे में आपको बता दिया है। अब वो एग्ज़ाम में जाने से पहले आप प्रैक्टिस एक बार ज़रूर कर लें। आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है मैंने आपको बता दिया है। यह सूचना अभ्यर्थी के सूचनार्थ प्रकाशित की जा रही है, इसलिए इस विषय में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत पृथक से कोई प्रार्थना पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा। कोई कैंडिडेट अगर आरटीआई डालता है तो वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे दी गई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर बात करते हैं। यहाँ पर अभ्यर्थी से यह भी अपेक्षा है कि बोर्ड की वेबसाइट, जो वेबसाइट है आपको गूगल पर सर्च करना है, uppb.gov.in का अवलोकन करते रहें। जो मैंने वेबसाइट के बारे में यहाँ पर बताया है, ये देखिए ये वेबसाइट uppb ये वेबसाइट है। आपको इसको सर्च करना है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ गूगल पर आपको कैसे सर्च करना है इस वेबसाइट को। अभी वेट करिए, यहाँ पर गूगल पेज ओपन हो गया। आपको क्या करना है, ये वेबसाइट सर्च करनी है uppb इसका आप ये http अगर नहीं डाला आपने तो ओनली uppb.gov.in डाल करके आपको एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद ये वेबसाइट यहाँ पे ये ओपन हो जाएगी। ये पहले ही जो लिंक है इसके ऊपर क्लिक करना है आपको। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। देखिए ये वेबसाइट आ गई है, यहाँ पर दिया गया है ये लिंक। इस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर दिया गया था ये अपर सचिव के द्वारा, ये सिग्नेचर, ये सब कुछ ऑथेंटिक मैंने यहाँ पर बताई है इन्फॉर्मेशन। तो आपको ये सभी इन्फॉर्मेशन आई होप हेल्पफुल रही होगी। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड कीप लर्निंग।